नमस्कार दोस्तों, जानी कैसे में आपका स्वागत है। हम रोज़ाना स्वास्थ्य संबंधित जानकारी लेकर आते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। इस नुस्खे को तैयार करने के लिए आपको कुछ ज़रूरी चीज़ों की आवश्यकता होगी, जैसे कि अजवाइन, जीरा, अदरक, काली मिर्च, गुड़, दालचीनी, तुलसी के पत्ते आदि। आप सबसे पहले किसी बर्तन में 3 कप पानी लें और आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच अजवाइन, कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा अदरक, 3 से 4 काली मिर्च के दाने, थोड़ा सा गुड़, साबुत दालचीनी और तुलसी के पत्ते, इन सभी को डालकर उबाल ले। जब पानी लगभग 1.5 कप रह जाए तब इसे छान लें और ठंडा कर इससे थोड़ा शहद मिलाकर सेवन करें। इस फार्मूले का सेवन करने से पुरानी खांसी, सीने की जकड़न और कफ जल्दी दूर हो जाएगा।